दोस्तों इस वीडियो को देखिए। क्या हुआ भाई, तुम इस कब्रिस्तान से इतना परेशान होकर क्यों आ रहे हो? तुमने किसी मुर्दे को देख लिया क्या? नहीं भाई, मैंने उससे भी ज्यादा अजीब मंजर देखा। ऐसा क्या देख लिया तुमने? इसको भी सुना दे रहे थे बहुत दिन से। ये भागते ये मंजर तो मैंने पहले भी देखा है। चलो चलो किसी से पूछते हैं ये क्या मामला है। हजरत, यही है वो दोनों कब्रें। के पास आ गए। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आती है और इसमें से डरावनी आवाज। ये कब्र तो हमारे मस्जिद के सदर साहब की बता रहे है हैं? और ये कब्र हमारे पुराने इमाम साहब की। तो इनके साथ ऐसा क्यों हो रहा है? इमाम साहब की गरीबी जानते हुए भी सदर साहब ने कभी इनकी तनख्वाह नहीं बढ़ाई और मस्जिद के पैसे से फिजूल खर्च किया करते थे। इस वजह से इनका ये हाल है। मस्जिद के सदर बन जाते हैं तो अपने आप समझते हैं।